ही प्यारा साउंड आ रहा है। सारी दोनों की दोनों बाइक इनलाइन 4। बंद कर दे। So what's up YouTube, once again welcome back to my channel. My name is Shivam and you are watching Vlogger on Mission. So भाई पीछे आई डोंट नो ये दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, दिखाई देता हूँ। So पीछे G900 राइडर है और हम लोग फ़ोटोशूट के लिए एक्चुअली आए थे और फ़ोटोशूट हो भी गया है, बट अभी यहाँ पे स्टिल बारिश स्टार्ट हो गई। तो बारिश स्टार्ट हो गई तो फिर यही थोड़ा मतलब डील ब्रेकिंग वाली चीज़ होती है बारिश। तो बारिश का मौसम है तो ज़्यादा कुछ कंप्लेन भी कर नहीं सकते हैं, बट ठीक है अभी अंधेरा भी हो गया तो बस प्यार से घर जा रहे थे हम लोग। सो ये जो आज का फ़ोटो शूट हुआ है ना, इसकी सारी फ़ोटोज़ आपको इंस्टाग्राम पे ही देखने मिलेंगी ऑब्वियसली। सो अगर आप लोग ने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो डू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। आईडी मेंशन्ड है नीचे और अभी भी बता देता हूँ मैं, व्लॉगर ऑन मिशन सारे प्लेटफॉर्म पे है, फेसबुक, इंस्टा, यूट्यूब बोलो, इवन मैं ट्विटर पे भी हूँ। सो डू चेक आउट व्लॉगर ऑन मिशन फॉर लेटेस्ट अपडेट। और अभी है बस यही प्यारा सा आज का दिन था। इसके पहले वाला वीडियो ने आप लोग ने नहीं देखा तो प्लीज़ ऊपर आपको दिख जाएगा आई बटन में, और भी बहुत सारे ब्लॉग्स। सो आई होप मज़ा आएगा आपको देख के। अगर आपके पास टाइम रहेगा तो डू चेकआउट, डेफिनेटली मज़ा आएगा, इसकी गारंटी मैं देता हूँ। और अभी वीकेंड भी आ ही गया है, संडे राइड होने वाली है। ओह माय गॉड, क्या ही प्यारा साउंड आ रहा है। सारी दोनों की दोनों बाइक इनलाइन 4, मज़ा आ गया।
क्या करना है? एक थोड़ा सा रील बनाने का है, साउंड कंपैरिजन का। फाइनली साउंड के लिए जाने जाती है ना। हाँ हाँ, वही उसी को थोड़ा कंपेयर करते हैं साउंड। ऐसा क्रॉस में डाल मेरा है। ये लेना, इससे रिकॉर्ड करना। साउंड के लिए जाने जाती है ना। बेनेली साउंड के लिए जानी जाती है, बट डिस्प्लेसमेंट का फ़र्क है ना, वही लाउड रहने वाली है। 600 900 का डिफरेंस है ना डिस्प्लेसमेंट इंजन। इनलाइन 4 है। लेकिन जहाँ से मैं सुना हूँ, मेरे को 2-3 जन ने बोला बेनेली के साथ एक बार कंपेयर करो। झूठ बोला है लोगों ने। 900 ज़्यादा लाउड रहेगी। लाउड तो वो तो प्यारी है, देखते हैं। हाँ, थोड़ा पीछे से ले, सुन नहीं पाएगा तू, यहाँ से ले। हाँ, पहला बेनेली। एनी टाइम लाउड। हीरो लग रहा है भाई एकदम। क्या वीडियो बना रहे हो? 2 मिनट रुक जा। एनी टाइम बंद कर दे, एनी टाइम लाउड है वो। हजम ही नहीं कर पाएगा साउंड ये मोबाइल। राक्षस है भाई वो। राक्षस है, नो कंपटीशन। चलो 900 मैं चलाता हूँ। चलो इधर मेरे इधर एक लॉसेस सेंटर